इस दिन भगवान शिव ने पार्वती से विवाह किया था। महाशिवरात्रि इस पवित्र मिलन का उत्सव है और ऐसा भी माना जाता है जब देवों और दानवों ने मिलकर समुद्र मंथन कर अमृत प्राप्त करना चाहा था, तब समुद्र की गहराइयों में से विष का घड़ा बाहर निकला था, जो भगवान शिव ने मानव जाति और देवताओं को बचाने के लिए इसका सेवन करा था और इसी विष को पीने के कारण वो नीले पड़ गए थे। तो इसी कारण दुनिया के उद्धारकर्ता, जिन्होंने इस दुनिया का उद्धार किया, उनके सम्मान में शिवरात्रि मनाई जाती है। और एक कथा इस प्रकार भी है कि जब देवी गंगा पूरी ताकत से